आज है डे 12 30 डे 30 रेसिपी चैलेंज का। आज बनाएंगे हम छोले पूड़ी। यहाँ पे मैंने छोले ले लिए हैं और भिगा दिए हैं। ये अगली सुबह का है। तो यहाँ पे छोले को अच्छे से धो लिया है, कुकर में डाल दिया, नमक डाल दिया, तेज पत्ता डाल दिया है और 2 इलायची डाल दी है। उबालने के लिए रख देते हैं और गैस पे रख दिया है। 1 सीटी लगवाने के बाद गैस को धीमा कर दिया, 15 मिनट धीमे पे रहने दिया। यहाँ पे हमारे छोले उबल के हो गए हैं तैयार। अभी छोंक की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई रख ली है, कढ़ाई में सरसों का तेल डाल लिया है। उसके बाद जीरा, हींग और कड़ी पत्ता डाल दिया है। फिर उसके बाद बारीक कटा हुआ प्याज, फिर लहसुन का पेस्ट अच्छे से मिक्स कर दिया। उसके बाद सभी सूखे मसाले डाल दिए, टमाटर की प्योरी डाल दी, अच्छे से पकाते हैं। जब मसाला तेल छोड़ देगा उसके बाद मैंने छोले डाल दिए, अच्छे से मिक्स कर दिया। ऊपर से कसूरी मेथी डाल दी। हमारे छोले बनके तैयार हो गए हैं। तो यहाँ पे लग गया हमारा खाना। पूड़ी और छोले हैं।